وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن النور إذا دخل الصدر انفسح. قيل: يا رسول الله، هل بذلك من علم يعرف؟ قال: التجافي عن دار الغرور، والإنابة إلى دار الخلود، والاستعداد للموت قبل نزول الموت. رواه الحاكم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الله تبارك وتعالى فرماتے کہ اللہ اپنے جس بندے یا اپنی جس بندی کو راہ حق دکھا دینا چاہتے، راہ حق پر چلا دینا چاہتے اور راہ حق پر جمع دینا چاہتے، تو اس کے لیے اس کے سینے کو کھول دیتے. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. اللہ تعالیٰ اپنے جس بندے کو یا اپنی جس بندی کو راہ حق دکھانا چاہتے ہیں، راہ حق پر چلانا چاہتے ہیں، راہ حق پر جمائے رکھنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے اس کے سینے کو کھول دیتے ہیں، منشرح کر دیتے ہیں. اور سینے کا یہ کھل جانا، یہ جسمانی طور پر بھی روحانی طور پر، کہ اس کے اندر خیر کی طلب پیدا ہو جاتا ہے، حق کی طرف میلان پیدا ہو جاتا ہے. اور جب کسی چیز کی طلب انسان کے اندر پیدا ہو جائے اور کسی چیز کی طرف اس کا دل راغب ہو جائے، مائل ہو جائے، تو پھر اس چیز کو ماننا اور اس کو قبول کرنا بھی اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، اس کو توفیق مل جاتی ہے. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لامحدود خزانے میں سب سے زیادہ قیمتی، قابل قدر اور باویلو چیز جو ہے وہ ہدایت ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں اور اپنی بندیوں کو حکم دیا کہ مجھ سے ہدایت مانا دو، اور مانتے رہا، مجھ سے ہدایت مانا کرو اور مانتے رہا کرو، اس لیے کہ ہدایت میں نے اپنے قبضے میں رکھی. انبیاء اور وارثین انبیاء کا کام حق کا راستہ دکھانا ہے، حق پر چلانا ان کے بس میں نہیں. حق پر چلانا یہ اللہ کا کام. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی خواہش تھی، بڑی آرزو تھی، آپ دعائیں بھی کرتے تھے اور چاہتے تھے کہ ان کے چچا ابو طالب کو ہدایت مل جائے اور وہ مشرف بے اسلام ہو جائیں، اور آپ اس کے لیے جو کچھ کر سکتے تھے آپ نے کیا تھا. لیکن جب ان کا انتقال بحالت کفر ہوا اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو اس کا بے انتہا دکھ اور ملال ہوا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا: اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ. آپ جسے چاہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے. وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. اللہ جسے چاہتے ہیں اسے ہدایت کی عظیم نعمت سے نواز دیتے ہیں. اللہ جسے چاہتے ہیں اسے ہدایت کی عظیم نعمت سے نواز دیتے ہیں. تو انبیاء کا کام ہے دکھانا کہ یہ دیکھو یہ صحیح راستہ ہے،
ये हक का रास्ता है, ये वो रास्ता है जिस पर चलकर तुम अपने खालिक और मालिक, अपने मौला और महबूब तक पहुंच जाओगे और कामयाब हो जाओगे। बाकी उस रास्ते पर चलाना ये अल्लाह का काम है। अल्लाह जिसको चाहेंगे चला देंगे, जिसको चाहेंगे उस पर जमा देंगे। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि ये अल्लाह की आता होती है, अल्लाह की नवाजिश होती है, उसका करम होता है, उसकी इनायत, उसकी मेहरबानी होती है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी को राह हक दिखा दे, उस पर चला दे, उस पर जमा दे और उनके लामहदूद खजाने में यही वो नेमत है जिसको मांगने का उन्होंने हुक्म दिया अपने बंदे, और सिर्फ मांगने का हुक्म नहीं दिया, मांगने का और आखिरी सांस तक मांगते रहने का हुक्म दिया, और मांगने का ढंग और सलीका भी सिखाया। कहाँ सिखाया, कहाँ सिखाया? कुरान करीम की पहली सूरत अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह रब्बिल आलमीन, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है, मालिक यौमिद्दीन, रोज़े जज़ा का मालिक, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। इतनी इबारत में क्या हुआ? अल्लाह ताला की तारीफ हुई, उसकी सना हुई, उसकी हमद बयान की गई। अब उसके बाद आमदम बरसरे मतलब इहदिनस्सिरात अल-मुस्तकीम, मुझे सीधे रास्ता दिखा दीजिए, मुझे सीधे रास्ते पर चला दीजिए और मुझे सीधे रास्ते पर आखिरी सांस तक जमाए रखिए और उसी हालत में मुझे अपने पास बुलाइए। इहदिनस्सिरात अल-मुस्तकीम, अगर अल्लाह के खजाने में इससे ज़्यादा और कोई चीज़ कीमती होती तो अल्लाह ताला वो मांगने का हुक्म देते, वो मांगने का हुक्म देते, लेकिन अल्लाह ताला ने हिदायत मांगने का हुक्म दिया। मालूम क्या हुआ कि अल्लाह के खजाने में यही सबसे कीमती थी और जिसके पास ये नेमत हो वो सबसे ज़्यादा कीमती है, और ये नेमत जितनी मुस्तहकम और आला दर्जे की होगी उतना ज़्यादा वो कीमती है। इहदिनस्सिरात अल-मुस्तकीम, और ये भीख मांगने के लिए कम से कम 17 मरतबा 24 घंटे में तो फर्ज करा दे कि हर मुसलमान मर्द और औरत के लिए 24 घंटे में 17 मरतबा ये भीख मांगना फर्ज, 17। चुनांचे फजर की दो रकात नमाज फर्ज, तो दोनों रकात में सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज है कि नहीं? तो उसमें आपने इहदिनस्सिरात अल-मुस्तकीम पढ़ा कि नहीं पढ़ा? अगर आप इहदिनस्सिरात अल-मुस्तकीम नहीं पढ़ेंगे तो नमाज होगी आपकी? फातिहा नहीं पढ़ेंगे तो नमाज होगी? दो मरतबा हो गया। जहर की नमाज क्या रकात थी? 4 रकात। 4 रकात में 4 मरतबा फातिहा पढ़ी जाती है कि नहीं? 4 मरतबा अल्लाह ताला से आपने हिदायत की भीख मांगी, कितना हो गया? 6 हो गया। आसर में कितनी मरतबा? 4 मरतबा, 6 4 10 हो गया। और फिर मगरिब में कितनी मरतबा है? 3 मरतबा, 10 3 13 हो गया। और फिर ऐशा में कितनी मरतबा? 4 रकात, 13 4 17 17 मरतबा 24 घंटे में हर मुसलमान मर्द औरत के लिए हिदायत की भीख मांगना फर्ज फर्ज फर्ज। अंदाज़ा लगाएं ये कितनी कीमती चीज़ और कितनी बावैल्यू चीज़, और दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए कितनी ज़रूरी चीज़। जिसके पास ये नेमत है, चाहे उसके पास भूख मिटाने के लिए लुकमा ना हो, प्यास बुझाने के लिए पानी के कतरे ना हो, बदन छुपाने के लिए कपड़े ना हो और रहने के लिए झोपड़ी ना हो, लेकिन ये शख्स ऐसे करोड़ों लोगों से ज़्यादा कीमती और मुकर्रम और मुअज्जज़ है जिनके पास आलीशान बंगले और कोठियाँ हैं और जिनके पास
बेहतरीन बेहतरीन कपड़े हैं, सर्दी और गर्मी से बचने का सामान है, खाने पीने की अनगिनत और लातादाद चीजें हैं और अच्छी अच्छी गाड़ी और घोड़े हैं, लेकिन उनके पास हिदायत नहीं है। तो वो आदमी इन जैसे करोड़ों से ज्यादा कीमती बालेलू और काबिल एहतराम और मतलब सही है गलत है। तो अल्लाह ताला फरमाते फमन युरिदिल्लाह अन यहदीहु यशरह सदरहु लिल्इस्लाम। एक सहाबी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि जब नूर ईमान दिल के अंदर दाखिल होता है तो दिल खुल जाता है, यानी उसके अंदर खैर की तलब पैदा हो जाती है, खैर की तलाश और जस्तजू में लग जाता है और खैर की रहमत होती है, खैर की तरफ मैलान होता है, तो इसकी कुछ अलामत हो तो जरा बता दीजिए उनको। अगर इसकी कुछ अलामत हो, निशानी हो तो हमें बता दीजिए, ताकि हम अंदाजा लगा लें कि हमें ये नियामत मिल जाने का अता होगा, या फला को ये नियामत मिल जाने का अता हो गई तो कुछ अलामत हो तो बताइए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया शरहे सदर की तीन अलामतें, शरहे सदर की तीन अलामतें हैं, तीन अलामतें हैं, उससे पता चलेगा कि अल्लाह ताला ने इसके सीने को इसके दिल को कबूल हक के लिए खोल दिया और कबूल कर लिया। पहली अलामत क्या है? फरमाया तजाफी अन दारिल गुरूर, फिर उसका दिल दुनिया में नहीं लगता, फिर उसका दिल दुनिया में नहीं रहता, उसके अंदर फिक्र दुनिया नहीं रह जाती। दुनिया रहती है, दुनिया उसके पास रहती है, उसके बाद बेहतरीन गाड़ी होगी, बेहतरीन घोड़े होंगे, बेहतरीन महल और बंगले होंगे, अच्छे अच्छे अंदर अंदर कपड़े होंगे, इज्जत और शोहरत होगी, ओहदा और मनसब होगा, लेकिन ये सारी चीज़ें अपनी अपनी जगह पर होंगी, उसके दिल में इनके लिए कोई जगह नहीं। बैंक बैलेंस है, बैंक में है, दिल में नहीं। रुपए पैसे रियाल और डॉलर है, जेब में है, ब्रीफकेस में है, कबाट में है, दिल से उसका कोई ताल्लुक नहीं। मुल्क का सदर है, वजीर आजम है, लेकिन अपनी उस कुर्सी का पुजारी नहीं है। जब अल्लाह का हुक्म आ जाएगा तो खुद उसको लात मार देगा। दुनिया में रहेगा और बीवी भी होगी, बच्चे भी होंगे, कारोबार भी होगा, तिजारत मुलाजमत तो सब कुछ होगा, लेकिन दिल इनसे उलझा हुआ नहीं होगा। ये सारी चीज़ें दिल के बाहर होगी, और जब ये सारी चीज़ें दिल के बाहर होंगी तो फिर इनकी वजह से अल्लाह का ना कोई हुक्म को छोड़ेगा और ना अल्लाह का कोई हुक्म तोड़ेगा। जब ये चीज़ें दिल में होती हैं तो फिर अल्लाह के अहकाम टूटते हैं और छूटते हैं। समझ में आए कि नहीं? जब दिल में माल की मोहब्बत होगी तो दुकान पर बैठा हुआ आदमी अजान भी सुनेगा, इकामत भी सुनेगा, लेकिन मस्जिद नहीं आएगा। मुलाजिम अपनी ऑफिस में बैठा हुआ कंप्यूटर पर बदमाशियाँ कर रहा होगा, गेम खेल रहा होगा और इनसे उनसे लगा होगा, अजान सुनेगा, इकामत सुनेगा, उसको एहसास होगा कि नमाज का वक्त है, लेकिन जिसके सीने को अल्लाह ताला ने अपने दीन के लिए और अपने अहकाम के लिए खोल दिया होगा, कबूल कर लिया होगा, वो दुकान को बंद करेगा, यूं ही खोली छोड़ेगा और आगे मस्जिद में अल्लाह के सामने सिर रखेगा। तो पहली अलामत तो ये जिक्र की, अत्तजाफी अन दारिल गुरूर, दुनिया की आयश इशरत, दुनिया का साजो सामान, दुनिया की रंगरलियाँ, दुनिया के बैंक बैलेंस, दुनिया की जायदाद और प्रॉपर्टी, इज्जत और शोहरत, ओहदा और मनसब, इसकी फिक्र उसके अंदर नहीं होगी और इनके पीछे वो कुत्तों की तरह मारा मारा नहीं फिरेगा। सुबह से शाम, शाम से सुबह, हाय नौकरी और हाय पैसे और हाय रियाल और हाय, सबसे ताल्लुक होगा, रहेगा, लेकिन उनके पीछे कुत्ता बन के नहीं फिरेगा। التجافي عن دار الغرور، عاد
जो ओहदा और मनसब के तालिब हैं वो ओहदे और मनसब के ऐसे पुजारी हैं, ऐसे पुजारी हैं, ऐसे पुजारी हैं कि उसको हासिल करने के लिए और अगर मिली हुई है उससे चिपके रहने के लिए उनको जो कुछ करना होगा करो करे, बाप पे कब्र कर देते हैं, अगर औलाद से खतरा हो तो उसको ठिकाने लगा देते हैं, न जाने कितनों कितनों का खून बहा देते हैं, कितनों का कत्ल करवा देते हैं और कितनों को आपस में लड़ा देते हैं। मकसद क्या है? हमारी बच्ची बच्चों का खून बह रहा है, औरतों की इज्जतें लूट रही है, लूटे लोगों के जिस्मों के परखचे उड़ रहे हैं, लोग भूखे मर रहे हैं, हमारी कोशिश क्यों हम इनके हक में आवाज उठाएंगे, कुछ बोलेंगे और इनका साथ देंगे तो फिर हमारी कुर्सी हिल जाएगी, लोग हमारे खिलाफ खड़े हो जाएंगे, हमारा इक्तसादी बाइकॉट कर दिया जाएगा। आज ये सारी चीजें नजर आ रही नहीं आ रही, मुल्कों को मुल्कों से लड़ा देते हैं, अपना उल्टू सीधा कर देते, बमों की बारिश, मिजाइलों की बारिश और न जाने क्या क्या होता है। महतजाफी अंदर इंसान के दिल से दुनिया निकल जाए, दुनिया की चीजें निकल जाए, उनके रहने की जो जगह है वहां पर वो रहे, दिल में ना रहे। फरमाए ये पहली आलाम थी इस बात की कि अल्लाह ताला ने उसके दिल को हक के लिए खोल दिया और कबूल कर दिया। और फरमाया दूसरी आलामत वल इनाबतु इला दार खुलूद, और उठते बैठते चलते फिरते सोते जागते सिर्फ एक धुन है, एक फिक्र है, मेरी आखिरत कैसे संवर जाए, मैं आने वाली जिंदगी में कैसे कामयाब हो जाऊं, अल्लाह ताला के गजब और गुस्से से कैसे बच जाऊं, अल्लाह का प्यारा और महबूब कैसे हो जाऊं, अल्लाह की रजा और खुशनूदी मेरा मुकद्दर कैसे बन जाए, मुझे अल्लाह का दीदार कैसे नसीब हो जाए, मैं जहन्नम और जहन्नम के अज़ाब से बचाकर जन्नत में और जन्नत की नेमतों का मुस्तहिक कैसे करार दिया जाऊँ। बस एक धुन, एक धुन, एक फिक्र, क्या मेरी आखिरत कैसे बने, मेरी आने वाली जिंदगी कैसे कामयाब। तीसरी आलम बयान फरमाया वल इस्तेदाद लिलमौत क़ब्ल नुज़ूल अल-मौत, और सिर्फ आखिरत की जिंदगी को बनाने के लिए संवारने के लिए फिक्रमंद नहीं रहता बल्कि अमली एतबार से मैदान में उतरा हुआ है, कूद गया, अमली एतबार से मैदान में कूद गया है, उतर गया है, कमर कसे हुए हैं, चुनांचे मरने से पहले, मरने से पहले मरने के बाद की जिंदगी की तैयारी में मशगूल है। वल इस्तेदाद लिलमौत क़ब्ल नुज़ूल, और मौत कैसी हकीकत है, कैसी हकीकत है, कैसी हकीकत है जिसके बारे में किसी का कोई इख्तलाफ है ही नहीं, इतनी सच्ची पक्की और अटल हकीकत है किसी के इख्तलाफ। अगर कोई मौत की हकीकत से इख्तलाफ करता है तो आप फौरन फतवा देंगे कि ऊपर कैसे इसका ऊपर का मंजिला खाली है, इसके दिमाग की चूल्हें खिसक गई हैं, अब ये माशरे में रहने के काबिल नहीं रहा, इसको किसी पागल खाने में भर्ती कर दिया है। अल्लाह के वजूद के बारे में लोगों को इख्तलाफ है, अल्लाह की वहदानियत के बारे में इख्तलाफ है, और अदाब कब्र सवाब कब्र के बारे में इख्तलाफ है, मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है या नहीं लोगों को इख्तलाफ है, और फिर नामे अमल तोले जाएंगे और नामे अमल तकसीम किया जाएगा, कुल सलाह से गुजरना होगा, जन्नत होगी जहन्नम होगी, इन तमाम मसाइल में लोगों का इख्तलाफ है, और इख्तलाफ करने वाले गिनती में नहीं है, हजारों लाखों में नहीं, करोड़ों अरबों में। लेकिन मौत एक ऐसी हकीकत है जिसके बारे में किसी का इख्तलाफ नहीं, काफिर भी मानता है कि मरना है, यहूदी भी मानता है कि मरना है, ईसाई भी मानता है कि मरना है, मजूसी और दहरी भी मानता है कि मरना है, और मुसलमान तो मानते ही है कि मरना है, और सब ये भी जानते हैं कि मरने का एक वक्त मुकर्रर है, और वो किसी को नहीं मालूम, मरने का एक वक्त मुकर्रर है, हर एक मुकर्रर वक्त पर मरेगा, लेकिन इसका कौन सा वक्त मुकर्रर है मरने का, मुकर्रर
किसको कब जाना पड़ रहा है दुश्मन पर, किसको कब जाना पड़ रहा है दुश्मन पर। चुनांचे यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं, कोई यकीन के साथ कह सकता है कि मैं मगरिब की नमाज पढ़ूंगा या असर के बाद मेरा चाय पीने का मामूल है, यकीन के साथ कह सकता है कि मैं चाय पी सकूंगा? जैसे ये जमाना साइंस का है, बहुत सारे काम ऑटोमेटिक हो रहे हैं। अब मौत भी ऑटोमेटिक आ रही है, मौत भी ऑटोमेटिक आ रही है। अभी हमारे एक दोस्त इमाम इब्न रमजान की 28वां रमजान 29वीं शब अच्छे खासे ठीक था, कोई बीमार नहीं। गए सहरी खाए और सहरी खा यानी कैमलर अखीर शब कैमलर कैमलर पढ़ाया, घर जाके सहरी खाई, सहरी खा के नहाने चले गए। देखिए अभी हम जाइए कौन सा नहाने का, ये नहाने का कौन सा वक्त। तो कहती है कि मुसलमान को साफ सुथरा रहना चाहिए, ये कहकर के बाथरूम चले गए, नहा लिया और आए, कबाड़ से डिब्बा निकाला, साफ सुथरा डिब्बा पहने। उनके घर में पोती पैदा हुई थी एक हफ्ते की थी, खिलाफे मामू उसके कमरे में चले गए, हालांकि वो बहू के सोने का वक्त आराम का वक्त, उसके कमरे में चले गए और जाकर वो सो रहा था, उसको सो रही थी, उसको देखा खिलाया और उसके बाद उससे कहते हैं अब तुम्हारा नाना तुम्हारे पास नहीं आएगा। उसके बाद पोता था 2 महीने, उसके कमरे में गए, उसको उठा के खिलाया चमकारा और कहा अब तुम्हारा दादा नहीं आएगा। ये कह के घर वालों से कभी तुम्हें जा रहा हूँ, मेरा कहा सुना माफ़ करना, मेरी गलती माफ़ करना। तो हंसी चले गए, मस्जिद गए तो फजर की अजान करो, तो उन्होंने इमाम साहब से कहा कि किसी इसके मिली अजान दे, और वो इमाम साहब के साथ बैठ कर बातें कर रहे थे। तो किसी ने अजान दिया, उठ के दौर का सुन्नत पढ़ी और सुन्नत पढ़ करके इकामत के ही इमाम साहब ने नमाज पढ़ाया, बिल्कुल इमाम के पीछे थे, कादे अखीरा में दौर दौर से अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह दौर दौर। आवाज़ बदली हुई थी, लोगों ने सोचा नहीं कोई जिक्र कर रहा। जब इमाम साहब ने सलाम फेर करके पीछे मुड़े, कहते हैं शेख अकबर मुश्फी, कहते हैं मौत ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कहा उसके बाद उनतीसवीं शब रोजे की हालत में, नमाज की हालत में, और नमाज पूरी हो चुकी है और जिक्र करते हुए बीमार नहीं था, कुछ नहीं। इसी रमजान की 29 तारीख और उनके जनाजे में मैंने शिरकत की, इतने आदमी। मैं यहाँ 34 साल से हूँ और 34 साल में न जाने कितने जनाजों में मैंने शिरकत की है, लेकिन किसी भी जनाजे में मैंने उतने आदमी नहीं थे। रमजान का महीना आसर की नमाज के बाद, तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि कब किसको जाना पड़ जाए कुछ पता नहीं। लेकिन ये जितनी सच्ची पक्की हकीकत है और जिसका वक्त मुतय्यन है, लेकिन किसी को मालूम नहीं, कभी भी किसी को जाना पड़ जाता है, हम उससे उतने ही ज़्यादा वास्ता। उसी को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसा शख्स मरने के बाद की ज़िंदगी की तैयारी के लिए हर वक्त लगा रहता है। तो मैं ये 3 अलामतें हैं और ये 3 बातें जिसके अंदर पाई जाएँ, तो ये निशानी इस बात की है कि अल्लाह ताला ने इसके सीने को कबूल हक के लिए खोल दिया और कबूल कर और उसको हिदायत मिल गई है और हिदायत पर वो चल रहा है और हिदायत पर वो जमा हो रहा है। समय यहू यह शरह सदर हो इस्लाम,
كيف تقول ماذا؟ أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، بھلا بتاؤ اس خوش قسمت اور خوش نصیب کا حال کتنا اچھا اور بہتر ہے جس کے سینے کو اللہ تعالیٰ نے حق کے لیے کھول دیا ہے اور وہ اپنے رب کی طرف سے نور ہدایت پر قائم ہے جمع ہوا ہے۔ بھلا بتاؤ وہ شخص اور وہ شخص جو ہدایت سے محروم ہے اور جس پر اللہ تعالیٰ نے کفر اور شرک ضلالت اور گمراہی کو مسلط کر رکھا ہے اور وہ اسی ضلالت اور گمراہی پر کھڑا ہوا ہے، اڑا ہوا ہے، جمع ہوا ہے، دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں، ایک اللہ کا محبوب ہے، ایک اللہ کا مبغوض، ایک جنتی ہے، ایک جہنمی ہے، ایک اللہ کی رضا کا مستحق ہے اور ایک کا پر اللہ کا غضب ہے، اللہ کی لعنت۔ تو ہدایت بہت بڑی، ہدایت بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ہمیں عطا کر دیا۔ ہم کوشش ہی کریں، ہم کوشش ہی کریں، عملی طور پر بھی اور دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ آخری سانس تک ہمیں اس نعمت سے بہرمند رکھے، مالا مال، اور جب ہم جائیں دنیا سے تو اس نعمت کے ساتھ۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے دعا بھی سکھائی، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، اے ہمارے رب آپ نے ہمیں ہدایت دے رکھی ہے، رائے حق پر چلا دیا ہے اور چلا رہے ہیں، تو اب ہمیں اس سے محروم نہ کیجیے، ہمیں اس راہ سے ہٹنے مت دیجیے، ہمارے دل کو کج مت ہونے دیجیے، وہب لنا من لدنک رحمہ، اور ہمیں خاص اپنے پاس سے، ہمیں خاص اپنے پاس سے حسن خاتمہ۔ کیا مطلب؟ ایمان کے ساتھ جیسے رکھا ہے، ایمان کے ساتھ ہمیں اپنے پاس رکھا، انکا انت الوہاب، اور ہاں آپ سے ہم یہ عظیم نعمت اس لیے مانگ رہے ہیں کہ آپ تو داتا ہیں، آپ تو دینے والے ہیں، بغیر مانگے ہوئے ہدایت دے رکھی ہے تو بغیر اب مانگ رہے ہیں تو اس میں ساتھ میں بھی اثر۔ یہ دعا ہمیں پڑھتے رہنا چاہیے، اس کے معنی اور مفہوم کو ذہن میں رکھ کر کے، رب بنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.